बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। मौसमी सूरत हाल की अपडेट लेके हाज़िर हो चुके हैं अपडेट ऑनलाइन वन में। आज की मौजूदा सूरत हाल आपको बताते चलेंगे। कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में महकमा मौसमियात के क्या अलर्ट हैं। बात करें शहर खत कराची की, जहाँ मौजूदा दर्ज हरारत आज 30 डिग्री से 35 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि समुद्री हवाएं 15 किलोमीटर की रफ्तार से कराची में चलती हुई नज़र आ रही हैं। साहिली इलाकों पर 25 किलोमीटर की रफ्तार है। महकमा मौसमियात ने कहा, अगर आइंदा कराची में यही मौसमी सूरत हाल रही तो आइंदा दिनों में तेज़ तूफ़ानी बारिशों की पेशगोई है। आइंदा बात करें अपने जनूबी पंजाब की, जहां मौसमी सूरत हाल अबरे आलूद है। गर्म हवाएं लू के साथ चल रही हैं। 35 किलोमीटर की रफ्तार से समुद्री हवाएं बहाल हैं। जबकि महकमा मौसमियात का कहना है कि अनफॉर्चुनेटली ये जो हवाएं हैं ये अलग स्पेल से आ रही हैं, जबकि इस वक्त सर्द मौसम होना चाहिए पंजाब में भी, लेकिन हवाओं का रुख बदला हुआ है और तेज़ हवाओं के साथ लू चल रही है। ये देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है पंजाब वालों के लिए कि अब पंजाब वाले हो जाए तैयार, क्योंकि बारिशों के आ रहे हैं नए ज़बरदस्त से अलर्ट। आइंदा 10 दिनों के अंदर पंजाब समेत कराची समेत इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर, ठट्टा समेत इन सब जगहों पर तेज़ तूफ़ानी बारिशों की पेशगोई कर दी गई है। अब ये महकमा मौसमियात का कहना है कि 10 दिनों के अंदर बारिशों की पेशगोई के बाद एक बार फिर सर्दी की ताकतवर लहर कराची, पंजाब, रावलपिंडी, पेशावर को मुतासर करती हुई नजर आएगी। तो ऐसी ही ताज़ा बेहतर अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक